दोस्तों, रोज़ एक पौधा कार्यक्रम में आज वाइटस नेगुंडो निर्गुंडी नाम का पौधा का बारे में देखेंगे। ये मीडियम साइज़ का पेड़ है, छोटा सा पेड़ आता है। ये स्मॉल साइज ट्री है। इसमें ये देख लीजिए, इसका नीला कलर का ऐसे फूल ऐसे गुज्जा में रहता है बिल्कुल। इसका पत्तियों को देख लीजिए बिल्कुल कैसे लग रहा है। इसमें शार्प एडजस्ट रहता है। ये निर्गुंडी का पौधा है। ये सभी जगह घर का आसपास ये पौधा दिखता है, इसका पहचानना पड़ता है। इसका ये फूल देख लीजिए, ये नीला रंग का फूल का ऐसे, इसी से आप पहचान सकते हैं। इसका पत्तियों को स्मेल भी बहुत तेज रहता है। इसका पत्तियों को स्मेल के कारण ही इसका मच्छर पास में नहीं आता है। मस्कीटो मच्छर भगाने के लिए ये पत्तियों को यूज़ करते हैं, इसका जलाने से, इसका धुआं दिखाने से। ये निर्गुंडी का पौधा है। ये घर का आसपास रोड साइड में सब जगह ये देख सकते हैं। ये इसमें आप इसका देख के आप पहचान सकते हैं। इसका ये पत्तियों को देख लीजिए, जैसे ये 3 पत्ती रहता है एक एक में, एक लंबा रहता है, बाकी दोनों छोटा छोटा रहता है। इसमें भी देख लीजिए। एक ब्रांचेस में ऐसे 3 पत्ती रहता है, इधर एक 3, इधर एक 3 ऐसे। इसका स्मेल अच्छा स्मेल रहता है। ये वाइटस नेगुंडा निर्गुंडी का पौधा है। इसमें मेडिकल प्रॉपर्टीज बहुत ज़्यादा है, उसका एक एक करके अपन देखेंगे। ये निर्गुंडी का पौधा है। ये निर्गुंडी का पौधा का पत्ती, जैसे ये वाली पत्ती को 4-5 पत्ती लेके उसके साथ थोड़ा सा पानी डाल के 10 एक तुलसी का पत्ता डाल के उसके साथ काली मिर्च थोड़ा सा डाल के 5 से 10 तक डाल के थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिए। इसके बाद भृंगराज का पत्ती, थोड़ा आधा चम्मच तक भृंगराज का पेस्ट बना के उसका भी डाल के पानी डाल के उबाल के उसका पीने से पित्त कम होता है शरीर में, वायरस का बुखार ठीक हो जाता है। इसके अलावा ये वायरस बुखार के कारण लिवर डैमेज होता है, लिवर उसके लिए ये अच्छा दवा है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक क्लीन होता है। इसमें सर्दी खांसी सब ठीक हो जाता है। लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। बुखार, कोई भी बुखार ठीक हो जाता है। शरीर का दर्द ठीक हो जाता है। इसके अलावा ये पत्तियों को लेके एक बर्तन में उसका जला के उसका धुआं घर के अंदर से दिखाने से मच्छर सब बाहर निकल जाता है, मच्छर सब भग जाता है। मच्छर भगाने के लिए ये अच्छा है। थोड़ा सा निर्गुंडी का पत्ती लेके उसके साथ थोड़ा सा नीम का पत्ती दोनों का डाल के पानी डाल के उसका अच्छा से बॉईल करके उसका स्टीम लेने से, भाप लेने से सर भारीपन होता है, नाक बंद हो जाता है, वो सर्दी खांसी के कारण ऐसे हो जाता है। उस समय इसका स्टीम लेने से, भाप लेने से वो जल्दी ठीक हो जाता है, नाक बंद ठीक हो जाता है, सर्दी खांसी सब बाहर निकल जाता है, जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है। ये निर्गुंडी का फूल है, ये नीले रंग का रहता है। निर्गुंडी का फूल को
आधा चम्मच तक लेके उसके साथ पानी डाल के उबाल के पीने से थूकने के कारण, सर्दी के कारण, कफ जमा हुआ कफ के साथ खून निकलता है, वो ठीक हो जाता है। ये निर्गुंडी का पत्ती 5-1 डाल के उसका साथ मिरंडा खुरिया का नाम से एक पौधा इसके पहले अपन देखा था, उसी पौधा का पत्ती 5-1 डाल के उसके साथ थोड़ा सा जीरा लहसुन डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से डाइजेशन प्रॉब्लम ठीक होता है, पेट संबंधित सभी परेशान ठीक हो जाता है। इसके अलावा लूज मोशन, डिसेंट्री ठीक हो जाता है इससे। ये निर्गुंडी का पत्ती को मिलने टाइम में उसका चाव में सुखा के रख लीजिए। उसके बाद इसका सूखने के बाद इसका कभी भी ज़रूरत पड़ता है उसी टाइम इसी पत्तियों को, सुखावा पत्तियों को घर के अंदर से एक बर्तन में डाल के थोड़ा सा जला के उसका धुआं दिखाने से घर के अंदर से सभी कीड़ा मच्छर ये सब बाहर निकल जाता है। दोस्तों, एक बर्तन में पानी डाल के उसके साथ ये निर्गुंडी का पत्ती थोड़ा सा डाल के उसके साथ थोड़ा सा नीम का पत्ती डाल के उसके साथ थोड़ा सा गूमा का पत्ती, द्रोण पुष्पी का नाम से कहते हैं, लीकस अस्परा, उसका भी पत्ती थोड़ा सा डाल के थोड़ा सा हल्दी डाल के थोड़ा सा अच्छा सा बॉयल करके उसका बॉयल होने के बाद उसका स्टीम लेने से, भाप लेने से सर्दी, काशी, सर भारीपन होता है, नाक बंद हो जाता है, वो सब ठीक हो जाता है। उसके अलावा थ्रोट इन्फेक्शन ठीक होता है। उसका लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। उसका भाप अंदर जाने का, स्टीम अंदर जाने के कारण उसका अंदरूनी कीटाणु सब खत्म हो जाता है। इसके अलावा अंदरूनी सब इंटरनल ऑर्गन्स सब, उसका अंदर का सब कीटाणु सब ख़त्म हो जाता है। इसके अलावा ये लीवर मजबूत होता है। दोस्तों, इसके पहले वीडियो में अपन मिरांडा कुरिया का नाम से एक पौधा देखा था, उसका पत्ती 5-1 लेके उसका साथ ये निर्गुंडी का पत्ती 5-1 लेके, नीम का पत्ती 5-1 लेके उसके साथ थोड़ा सा काली मिर्च, जीरा डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से डाइजेशन प्रॉब्लम ठीक होता है, भूख अच्छा से लगता है। इसके अलावा बहुत लोग बीमारी होने के बाद रिकवरी होने के लिए ये सबसे अच्छा दवा है। इसके अलावा गॉल ब्लैडर निकाल देते हैं, वो गॉल ब्लैडर निकालने के बाद उन लोग का डाइजेशन प्रॉब्लम आता है, भूख अच्छा से नहीं लगता है। ये गॉल ब्लैडर करने का काम सब ये काढ़ा बना के पीने से गॉल ब्लैडर करने का काम ये काढ़ा करती है। इसके अलावा दूध का आइटम खाने से बहुत लोगों का बार बार टॉयलेट जाना पड़ता है, इरिटेबल बबल सिंड्रोम होता है, वो इसका काढ़ा पीने से ठीक हो जाता है। दोस्तों, निर्गुंडी का पत्ती 5-1 लेके उसका साथ ये अमरूद का पत्ती 5-1 लेके पानी डाल के उबाल के पीने से ENT संबंधित सभी बीमारी ठीक हो जाता है। कान, नाक, थ्रोट संबंधित सभी बीमारी से ठीक